ये लड़का गाड़ी के ऊपर बैठा था, तभी ये दोनों आते हैं और लड़की कहती है कि ये आपकी गाड़ी है, तो वो कहता है कि नहीं मेरी नहीं है। तो वो कहती है कि तो फिर ऊपर चढ़कर क्यों बैठा है, नीचे उतर, और वो उसको नीचे उतारती है। तो वो कहता है ये क्या बदतमीजी है, अगर मैं गिर जाता तो वो कहती है कि तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरी गाड़ी के ऊपर चढ़कर बैठने की। तो वो कहता है कि पहले तो तुम तमीज से बात करो, और हाँ मैडम ये घर मेरा है और मेरी जगह में आपने गाड़ी पार्क की है, तो अब मैं अपनी गाड़ी कहाँ पार्क करूँ, इसलिए मैं आपकी राह देख रहा था। तो वो कहती है कि सॉरी भैया, मैं अपने दोस्त को लेने आई थी तो थोड़ी देर के लिए यहाँ पार्क कर दिया। फिर उस लड़की के साथ जो हुआ उसे देखने से पहले महादेव का नाम लेकर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखना। फिर वो कहता है कि बस अब बहुत हो गया, आपने बहुत बोल लिया, अब अपनी गाड़ी हटाओ, मुझे मेरी गाड़ी पार्क करनी है। फिर वो जाकर अपनी गाड़ी में बैठता है और वो दोनों अपनी गाड़ी लेकर चले जाते हैं।